Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students, how are you? I hope so you all will be fine. Okay students, let's start our English lecture. Today date June 1, 2021, class work, and the day Tuesday. Day is Tuesday. Okay, grade pre-3, subject English, lecture number 7. This is our English lecture 7. Okay, and topic dictation words. Topic is dictation words. Okay, new dictation word करने से पहले हम अपने previous जितने भी dictation words हैं उनको revise करेंगे. Okay, now look at the board. आपने जब मैंने लिखना है तो आपने लाइंस को भी देखना है कि टीचर कौन से साउंड को, अल्फाबेट को किन लाइंस पे राइट कर रही है. ठीक है, और साथ साथ मुझे आपने ये भी बताना है कि ये ग्रास लेटर है या रूट लेटर. ओके, फर्स्ट डिक्टेशन वर्ड इज एप्पल. रीड लाउडली, एप्पल. फर्स्ट साउंड ए. मेक, गो अप, come down, a. Which sound is this? A. And this is grass letter. Okay, mid two lines में है इसलिए ये क्या कहलाएगा? Grass letter. Make her go up, come down, a. Next sound is th. Good. Th is down and down, go up, turn around. This sound is th, and this is which letter is this? Grass, root, or sky? Root letter. Okay, last three lines को lower three lines पे आया है ये th, इसलिए ये क्या कहलाएगा? Root letter. Okay, first three lines जो होती हैं वो क्या होती हैं? Sky lines. Mid two lines क्या होती हैं? Grass lines. And lower three lines called root lines. Okay? So th जो है वो lower three lines पर है इसलिए ये कौन सा letter है? Root letter. Next, th. Down and down, go up, turn around. A, th, th, u. U. This sound is this u, and this is sky letter. ओके, अपर थ्री लाइंस पर आया है इसलिए ये क्या है? स्काई लेटर. नेक्स्ट, ए. मेक एन आई, टर्न अराउंड, ए. दिस इज ग्रास लेटर. ओके, ए, थ, फ, उ, ए, एप्पल. रीड लाउडली, ए, थ, फ, उ, ए, एप्पल. रीड अगेन, ए, थ, फ, U, a, apple. A, p, p, u, a, apple. Next, bell. B, down and down, go up, turn around. B, and this is sky letter. B is a sky letter. B, down and down, go up, turn around. Next, A, make an eye, turn around. U, down and down. U, down and down. Okay, bell. B, A, U, U, bell. B, A, U, U, bell. B is sky letter. A is grass letter. And U is, both U are sky letters. Okay, next. Apple, bell, cow. K. K is a grass letter. O, also grass letter. V is also grass letter. Okay? तीनों letters जो हैं वो grass letters हैं. देखें, mid two lines में इनको write किया है.
तो ये क्या हो गए, ग्रास लेटर, ख ओ व खाओ, ख ओ व खाओ, रीड लाउडली, ख ओ व खाओ, ख ओ व खाओ, ए फ फ ल एप्पल, रीड अगेन, ए फ फ ल एप्पल, ब ए ल बेल, ब ए ल बेल, खाओ, ख ओ व खाओ, ख ओ व खाओ. नेक्स्ट डिक्टेशन वर्ड इज डोर, एंड टेल मी द राइम ऑफ द मेकर, गो अप एंड अप, कम डाउन एंड डाउन, ड ड, दिस इज स्काई लेटर. नेक्स्ट ऑ, राउंड एंड राउंड, ऑ राउंड एंड राउंड, ग्रास लेटर, गुड. एंड इल, इल डाउन, गो अप, टर्न अ लीटर, इल, ड ओ ओ इल डोर, ड ओ ओ इल डोर, ड ओ ओ इल डोर, रीड लाउडली, ड ओ ओ इल डोर. ओके, अगेन टेल मी द राइम ऑफ द मेक, गो अप एंड अप, कम डाउन एंड डाउन, ड, ड ओ ओ इल डोर. नेक्स्ट एग, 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 बिगिनिंग साउंड साउंड ऑफ एग इज ए, मेक ए नाइट, टर्न अराउंड, दिस इज ग्रास लेटर, ए. नेक्स्ट ग, मेक अ, गो अप, कम डाउन एंड डाउन, टर्न अ लिटल, ग. नेक्स्ट ग, मेक अ, गो अप, कम डाउन एंड डाउन, टर्न अ लिटल, एग, एग, ग, एग, ग इज रूट लेटर एंड ए इज ग्रास लेटर. ओके, लुक एट द लाइन, ग जो है वो लोअर थ्री लाइंस पर आया, इसलिए ये क्या कहलाएगा, रूट लेटर. ओके, रीड द स्पेल, एग, ग, एग, एग, ग, एग, एग, ग, एग. Next, frog. Look at the board. Is like walking stick. ठीक है, कुछ बच्चे जो हैं वो इस तरह राइट करते हैं ऐसे, तो ये रॉन्ग है. इसको आपने फर्स्ट लाइन पर से जो है वो थोड़ा सा नीचे से स्टार्ट करना है ऐसे, ठीक है, ऐसे. Is like walking stick. Put a line across. This is sky letter. Is like walking stick, put a line across. Next, ill, ill down, go up, turn a little. Or round and round. And g, make a, go up, come down and down, turn a little. G, ill or g, frog. Read the spell of frog. Ill or the frog. Ill or the frog. Ill or the frog. Okay, repeat again. Apple. A p p l a apple. A p p l a apple. B a l l bell. B a l l bell. K o v cow, k o v cow, d o o r door, d o o r door, egg g egg, egg g egg, r o g frog, r o g frog, r o g frog. ओके, अब जो है वो हम आज न्यू डिक्टेशन वर्ड करेंगे. ओके स्टूडेंट्स, लुक एट द बोर्ड.
न्यू डिक्टेशन वर्ड इज हट, हट। ठीक है, हट किसको बोलते हैं, झोंपड़े को या घर को। ठीक है, तो बिगिनिंग साउंड इसका क्या होगा, ह, हट, ह, हट। ठीक है, अब देखिए डिक्टेशन वर्ड्स में जो है तमाम अल्फाबेट स्मॉल आते हैं। ठीक है, तो हमने क्या करना है कि सबसे पहले हमने ह राइट करना है, वो भी स्मॉल। व्हाट इज द राइम ऑफ ह, ह इज अ स्काई लेटर, सो वी स्टार्ट फ्रॉम फर्स्ट लाइन, ह, डाउन एंड डाउन, गो अप, बम्पटी, स्काई लेटर, अपर थ्री लाइन। ओके, ह इज डाउन एंड डाउन, गो अप, बम्पटी, ज्वाइन योर टू फिंगर, ह, डाउन एंड डाउन, गो अप, बम्पटी, ह, डाउन एंड डाउन, गो अप, बम्पटी, एंड दिस इज स्काई लेटर। नेक्स्ट, अ, अ, अ डाउन, टर्न अ लिटल, गो अप, कम डाउन, अ, दिस इज ग्रास लेटर, मिड टू लाइन्स। ठीक है, ग्रास लेटर, अ डाउन, टर्न अ लिटल, गो अप, कम डाउन, अ, अ इज डाउन, टर्न अ लिटल, गो अप, कम डाउन। नेक्स्ट, ठ, स्काई लेटर, सो वी स्टार्ट फ्रॉम फर्स्ट लाइन, डाउन एंड डाउन, टर्न अ लिटल, पुट अ लाइन अक्रॉस, ठ। ओके, नाउ लर्न द स्पेल ऑफ हट, ह, अ, ठ, हट, रीड लाउडली, ह, अ, ठ, हट, ह, अ, ठ, हट, रीड अगेन, ह, अ, ठ, हट, ह, अ, ठ, हट, ह, अ, ठ, हट, रीड, ह, अ, ठ, हट, ह, अ, ठ, हट। बेटा बार बार इसको रीड करें, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से ये लर्न हो जाए, ह, अ, ठ, हट, और प्रॉपर साउंड के साथ रीड करें। लुक एट द बोर्ड, ह, अ, ठ, हट, ह, अ, ठ, हट, ह, अ, ठ, हट, ह, अ, ठ, हट, रीड अगेन, ह, अ, ठ, हट, ह, अ, ठ, हट। ओके, अब हम इसको दोबारा राइट करेंगे राइम्स के साथ। लुक एट द बोर्ड, ह, डाउन एंड डाउन, गो अप, बम्पटी, ह, नेक्स्ट साउंड इज अ, गुड, अ डाउन, टर्न अ लिटल, गो अप, कम डाउन, अ, एंड ठ, ठ, डाउन एंड डाउन, टर्न अ लिटल, पुट अ लाइन अक्रॉस। ओके, ह, अ, ठ, हट, ह, अ, ठ, हट, रीड लाउडली, ह, अ, ठ, हट, ह, अ, ठ, हट, ह, अ, ठ, हट, रीड दिस वर्ड, हट, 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 ह, अ, ठ, हट। ओके स्टूडेंट, आपने इस डिक्टेशन वर्ड को नोटबुक पे राइट करना है डाउन एंड डाउन टू टाइम्स। ओके, और राइटिंग जो है वो नीट होनी चाहिए। आज मैंने आपको प्रॉपर डिफरेंट कलर्स की लाइन्स है ये आपको प्रॉपर समझाया है कि आपने कैसे लाइन्स को फॉलो करना है, ठीक है, और कौन सा लेटर जो होगा वो कौन सी लाइन्स पर आएगा। तो सबसे पहले आपने नोटबुक पे पेज को अच्छे से मैनेज करना है, मार्जिन लाइन ड्रॉ करनी है, और उसके बाद जो है वो आपने वर्क स्टार्ट करना है। चलें अब जो है वो हम अपनी बुक पे है डिक्टेशन वर्ड्स को रिवाइज करते हैं और रीडिंग। ओके, सो ओपन योर ऑक्सफोर्ड इंग्लिश बुक। ओके स्टूडेंट, ओपन योर ऑक्सफोर्ड इंग्लिश बुक पेज नंबर 1। रीड डिक्टेशन वर्ड एप्पल, लुक एट द पिक्चर, एप्पल, एप्पल, एप्पल,
Read again. Apple. Bell. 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 Cow. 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 Door. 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 Egg. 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 Frog. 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 Hut. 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 ठीक है, जो हमने आज न्यू डिक्टेशन वर्ड किया उसकी पिक्चर को देखें, ये इसे क्या कहते हैं, हट. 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 ओके, अब रीडिंग पेजेस ओपन करें, पेज नंबर 10. लुक एट द सेंटेंसेस. टॉपिक ऑन दिस पेज, ऑन इन. ऑन कहते हैं ऊपर, इन अंदर. ठीक है, ऑन ऊपर, इन अंदर. अ कैट ऑन अ वॉल. अ कैट ऑन अ वॉल. अ हेन इन अ बॉक्स. अ हेन इन अ बॉक्स. अ बॉय बॉय बॉय. अ बॉय on a mat. A cat in a bin. A cat in a bin. A mouse in a jug. A mouse in a jug. A ruler on a book. A ruler on a book. Okay, page number 11. On this page we have topic my your my means mera. Your means aapka. Theek hai, this the is this, the at that. This means ye that wo. Read sentences. This is my hat. This is my hat. Her at hat. That the at that is your hat. This is my hat. Ye meri hat hai. That is your hat. Ye aapki hat hai. Theek hai? Next. This is my car. Car. This is my car. That is your car. That. The at. That. That is your car. This is my egg. Egg. This is my egg. That. The at. That. The at. That is your. That is your egg. Egg. Okay, students, again tell me, what is the meaning of my? Good. My, mera. My. Mera, your. Your, aapka. My, mera, your, aapka. And what is the meaning of this? This means ye, and the at that means wo. ठीक है, this that, this that. Read the spell of that. The at that, the at that. Okay students, आपकी जो डायरी है आज की वो यही है कि आपने न्यू डिक्टेशन वर्ड जो है वो नोटबुक पे 2 times डाउन एंड डाउन राइट करना है, और पेज नंबर 10 और 11 की जो है वो रीडिंग प्रैक्टिस करनी है आपने, और वर्क जो है वो आपका नीट होना चाहिए, मार्जिन लाइन जरूर ड्रॉ करनी है, लाइंस को और राइम्स को फॉलो करना है.
Okay, students, stay blessed. Allah Hafiz.